Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students and other listeners. This is the third lecture of our course Mobile Ad Hoc Networks. Aaj meri tabiyat thodi theek nahi hai, so sorry for my voice. Well, agar aap logo ko yaad ho to last lecture mein humne baat ki thi about Mobile Ad Hoc Network. We see ke mobile ad hoc network is a special type of wireless network in which no fixed wired infrastructure is available. Uski humne examples dekhi thi bahut sari ke kahan kahan pe hum wireless ad hoc networks ko use kar sakte hain. So humne dekha tha ke MANET jo hai, that is dynamically formed by mobile nodes without using any existing network infrastructure. Yani MANET mein nodes jo hain wo frequently move karte hain from one location to another location. Usme topology jo hai wo frequently change hoti hai, and also we saw ke multiple hop communication is very common in mobile ad hoc network. Due to these reasons, MANET ko hum on the fly network bhi keh sakte hain, because nodes are free to move and organize themselves. Phir humne differentiation dekhi thi between the cellular networks and between mobile ad hoc networks. Dono ko humne compare kiya tha, and we also talked about some of the applications area of mobile ad hoc networks, jisme humne baat ki thi military applications ki, and then we see ke kis tarah hum MANET ko use kar sakte hain collaborative or distributed computing mein. We also talked about emergency situations and a bit about wireless mesh networks and their applications areas. At the end humne MANET ki characteristics pe baat ki thi ke jo mobile ad hoc network hai, the first characteristic is ke wo wireless hain, and then that is ad hoc based, ke temporary network hum form karte hain without any fixed infrastructure. They are autonomous and infrastructure less network. Usme jo hai wo multi hop routing ko hum use karte hain. Mobility is the characteristics, and then also some design issues and constraints. So it was a review of the previous week lecture. Today we're gonna talk about issues and challenges in mobile ad hoc network. Chunke mobility or jo aapke paas infrastructure less, and then also the topology changes, inki wajah se there are some special challenges and issues that need to be addressed if you are going to design a solution for mobile ad hoc network. So hum keh sakte hain ke different issues and challenges need to be considered jab bhi aap log mobile ad hoc network ke liye koi solution, koi protocol, koi algorithm jo hai wo propose karte hain. You have to keep these issues and challenges during your solution. Kaun kaun si issues hain, un issues ko hum one by one jo hai is lecture mein dekhte hain. So our first issue or challenge in the mobile ad hoc network is the medium access scheme. OSI model ya TCP/IP model mein hamare paas different layers hain. Jo bottom most layer hain aap logo ke paas, that is called the physical layer. Above the physical layer we have the data link layer. Data link layer ko phir hum further two sub layers mein jo hai wo divide kar sakte hain. So unhi mein se ek sub layer hai jisko hum kehte hain MAC, medium access layer, medium access control layer. Is layer pe hamare paas MAC protocols hote hain. Unki jo primary responsibility hai, the main responsibility of a MAC protocol in MANET is the distributed arbitration for the shared channel for transmission of packets. What does it mean? Let me explain.
मोबाइल एडहॉक नेटवर्क में या किसी भी वायरलेस नेटवर्क में, इवन इन वायर्ड इवन इन एनी टाइप ऑफ वायरलेस नेटवर्क, फॉर एग्जांपल इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड हैं या व्हीकुलर नेटवर्क्स हैं या इसके अलावा फ्लाइंग एरिया नेटवर्क, वट एवर नेटवर्क इट इज़, वहाँ पे जो मेक की प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है दैट इज़ टू कंट्रोल एक्सेस टू द शेयर्ड मीडियम और शेयर्ड चैनल। वायरलेस नेटवर्क में हमारे पास क्या होता है, जो मीडियम होता है वो डेडिकेटेड नहीं होता, उस मीडियम को मल्टीपल नोड्स जो हैं वो आपस में शेयर करते हैं और मीडियम को एक्सेस करने के लिए नोड्स के दरमियान आप कह सकते हैं कि द टाइप ऑफ कंपटीशन, कौन जो है वो मीडियम को एक्सेस करेगा फॉर द ट्रांसमिशन ऑफ द डेटा, एंड दिस इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द मेक प्रोटोकॉल टू कंट्रोल एक्सेस टू द चैनल। आप एग्जांपल ले लें क्लासरूम की, क्लासरूम में टीचर जो है वो लेक्चर डिलीवर करता है एंड स्टूडेंट मे आस्क क्वेश्चंस। अब अगर कोई कंट्रोल मैकेनिज्म का कोई प्रोटोकॉल क्लास में इम्प्लीमेंटेड ना हो तो कोई भी स्टूडेंट जो है वो रेंडमली क्वेश्चन कर सकता है। अब कोई देयर आर चांसेस के कोई दो स्टूडेंट्स या दो से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं वो एट द सेम टाइम क्वेश्चन करें, ठीक है, तो उससे क्या होगा जी, कोलिजन ऑफ क्वेश्चंस आकर होगा। सेम इज़ द केस विद मेक प्रोटोकॉल, अगर मेक प्रोटोकॉल नहीं है या कोऑर्डिनेशन उसमें नहीं है, मेक प्रोटोकॉल की रिस्पॉन्सिबिलिटी में हमने कोऑर्डिनेशन या एक्सेस टू द चैनल नहीं रखा, तो उस केस में क्या होगा, मैसेजेस आपके जो हैं वो कोलाइड करेंगे विद वन अनदर। टेक अनदर एग्जांपल, अक्सर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कहीं पे है को होती है तो नॉर्मली जो रिपोर्टर्स होते हैं दे स्टार्ट क्वेश्चनिंग एट द सेम टाइम और फिर जो है एक बंदा जो है वो कंटिन्यू करता है और बाकी बंदे जो हैं वो अपना क्वेश्चन जो है वो कट कर देते हैं। सो वहाँ पे कोई कंट्रोल मैकेनिज्म नहीं होता, सो दैट इज़ व्हाई कोलिजन इज़ पॉसिबल। वायरलेस नेटवर्क्स में एंड स्पेशली मोबाइल एडहॉक नेटवर्क में मेक प्रोटोकॉल की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, द प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू कंट्रोल एक्सेस टू द शेयर्ड चैनल फॉर ट्रांसमिशन ऑफ पैकेट्स। रिमेंबर के जो परफॉर्मेंस होती है किसी भी वायरलेस नेटवर्क की, इट डिपेंड्स मोस्टली ऑन द मेक प्रोटोकॉल। बहुत सारे प्रोटोकॉल्स अवेलेबल है, बहुत सारे स्कीम्स अवेलेबल हैं फॉर द मेक लेयर के किस तरह हम चैनल को एक्सेस कर सकते हैं या किस तरह हम नोड्स के दरमियान कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं, किस तरह हम डिफरेंट रूल्स डिफाइन कर सकते हैं कि कौन चैनल को एक्सेस करेगा और एक्सेस करने के बाद कितने टाइम तक वो चैनल को यूज़ करेगा, फॉर एवर यूज़ करेगा या स्लॉट्स में हम चैनल को डिवाइड करेंगे या सिमल्टेनियसली हम सबको जो है अलाउ करते हैं और हर एक को हमें कोड देते हैं कि दिस इज़ योर कोड वाइल यू आर यूजिंग द चैनल। सो डिफरेंट टेक्निक्स आर अवेलेबल फॉर एक्सेसिंग द मीडियम। सो किसी भी वायरलेस नेटवर्क की परफॉर्मेंस जो है वो स्ट्रांगली डिपेंड करती है द सिलेक्शन ऑफ द मेक प्रोटोकॉल। अब अगर कोई रिसर्चर है एंड ही और शी वॉन्ट टू डिज़ाइन अ प्रोटोकॉल, फॉर एग्जाम्पल अ प्रोटोकॉल फॉर द मेक लेयर, अब इस प्रोटोकॉल को डिज़ाइन करने के लिए देयर आर सम इश्यूज दैट नीड टू बी कंसिडर वाइल डिज़ाइनिंग द डिज़ाइन प्रोटोकॉल फॉर मोबाइल एडहॉक नेटवर्क। वट आर दोज इशूज, लेट अस सी देम वन बाई वन। द फर्स्ट इशू टू बी कंसिडर वाइल डिज़ाइनिंग अ मेक प्रोटोकॉल इज कि आप लोगों ने जहन में रखना होगा कि जिस नेटवर्क के लिए आप प्रोटोकॉल डिज़ाइन करने जा रहे हैं इट इज़ डिस्ट्रीब्यूटेड इन नेचर, राइट, यानी उसकी जो ऑपरेशन है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। वट डज इट मीन, ये थोड़ा सा सोचें, डिस्ट्रीब्यूटेड, लेट मी सिंप्लीफाई, यू हैव टू अप्रोचेस सेंट्रलाइज एंड डिस्ट्रीब्यूटेड, दोनों में क्या डिफरेंट हो सकता है, जी बोलें, यू कैन टॉक विथ योर सेल्फ और जस्ट इमेजिन के आई एम इन द क्लास एंड आई एम आस्किंग द क्वेश्चन, पुटिंग द क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू, सो यू हैव टू रिस्पॉन्स। सेंट्रलाइज में क्या होता है जी, इन सेंट्रलाइज अप्रोच आप इसकी एग्जाम्पल ले सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल क्लाइंट सर्वर है
वहाँ पे जो है क्लाइंट की रिक्वेस्ट सर्वर जो है वो फुलफिल करता है, या आप अपने घर में जो वाईफाई नेटवर्क है जिसके साथ अभी आप कनेक्टेड हैं, या जो आपका 3G 4G का नेटवर्क है जिसके साथ अभी आप कनेक्टेड हैं, उसमें क्या होता है, जो एक बेस स्टेशन होता है या एक्सेस पॉइंट होता है वो आपकी कम्युनिकेशन को कोऑर्डिनेट कर रहा होता है, ऑथेंटिकेट कर रहा होता है, आपकी कम्युनिकेशन उसके थ्रू बाईपास होके आ रही होती है, जो जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं किसी चैनल से होते हुए आप तक पहुंच रही है। सो देयर इज़ अ कंट्रोल देयर। डिस्ट्रीब्यूटेड के केस में जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि पीयर टू पीयर एग्जाम्पल हम देते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड में, कि वहाँ पे क्लाइंट सर्वर का कॉन्सेप्ट नहीं होता, हर एक नोड जो है वो इट सेल्फ क्लाइंट भी होता है और वो इट सेल्फ जो है वो सर्वर भी होता है, वो आपके आपको आपकी सर्विसेज को यूज़ भी कर रहा होता है, आपके लिए सर्विसेज प्रोवाइड भी कर रहा होता है एट द सेम टाइम। सो डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेशन यानी ऑपरेट्स इन एनवायरनमेंट्स जहाँ पे कोई सेंट्रलाइज्ड कोऑर्डिनेशन नहीं होती, कोई बेस स्टेशन नहीं, कोई जो है एक्सेस पॉइंट नहीं, कोई सेंट्रलाइज्ड एंटिटी अथॉरिटी नहीं है। सो जो मेक प्रोटोकॉल आप डिज़ाइन करेंगे फॉर मोबाइल एडहॉक नेटवर्क, रिमेंबर इट मस्ट बी फुली डिस्ट्रीब्यूटेड इन नेचर और कोऑर्डिनेशन अमंग द नोड्स उसके लिए चाहिए, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटेड अप्रोच है, सो दे नीड अ मैकेनिज्म टू कन्वे डिफरेंट कंट्रोल मैसेजेस के किस तरह हमने जो है नेटवर्क की टॉपोलॉजी को इस्टेब्लिश करना है, किस तरह हमने एक दूसरे के मैसेज को आगे फॉरवर्ड करके ले जाना है, किस तरह हमने पाथ इस्टेब्लिश करना है वगैरह वगैरह। सो दैट इज़ द फर्स्ट इशू दैट नीड टू बी एड्रेस्ड वाइल यू आर डिज़ाइनिंग समथिंग फॉर द मेक लेयर फॉर द मोबाइल एडहॉक नेटवर्क। सो रिमेंबर डिस्ट्रीब्यूटेड इन नेचर, ठीक है, कि जिस नेटवर्क के लिए आप सॉल्यूशन प्रपोज कर रहे हैं डिस्ट्रीब्यूटेड इन नेचर। सेकंड डिज़ाइन इशू फॉर द मैक लेयर इज सिंक्रोनाइजेशन, सॉरी। वेल, मैंने बताया कि मैक लेयर पे जो प्रोटोकॉल्स हैं वो किसी स्कीम को यूज़ करते हैं। वो स्कीम्स कौन कौन से हैं, लेट्स सपोज आपके पास FTMA है, आपके पास जो है वो TDMA है, आपके पास CDMA है, या और भी स्कीम्स हैं। तो सिंक्रोनाइजेशन की जब हम बात करते हैं, सो इट इज़ समथिंग मोस्टली रिलेटेड विद द TDMA, टाइम डिवीजन मल्टीपल एक्सेस बेस्ड अगर कोई प्रोटोकॉल आपका है, सो दैट इज़ मैंडेटरी के वहाँ पे सिंक्रोनाइजेशन का कॉन्सेप्ट आप लोगों ने, या सिंक्रोनाइजेशन का जो इशू है वो आप लोगों ने एड्रेस करना होगा, ठीक है। TDMA बेस्ड सिस्टम्स जो हैं दैट इज़ मैंडेटरी फॉर देम to manage transmission and reception of the messages with the help of allocated time slots. So, for example, आपका जो टीचर है वो पाकिस्तान में रहता है, right? तो अगर मैं एक अनाउंसमेंट यहाँ पे करूँ कि hey, our lecture is going to be online at 4 PM on the coming Friday. So 4 PM mean 4 PM for me, 4 PM for you as well, because our time is like synchronized in the sense के हम same country में रह रहे हैं, हम same time slots को use कर रहे हैं, हम जो है वो हमारे time zones जो हैं वो same हैं। zones की को आप जो है उसकी example आप synchronization के तौर पे ले सकते हैं, just to explain the concept. एक्चुअली इस तरह होता नहीं है, सिंक्रोनाइजेशन इज समथिंग एल्स, बट द एग्जांपल विल हेल्प यू सम। अब फॉर एग्जांपल आपका जो टीचर है जो आपको ऑनलाइन कोर्स ऑफर कर रहा है वो UK में है, और अगर वो कहे कि हे आवर लेक्चर इज गोइंग टू बी एट 4 PM, अब वहाँ पे 4 PM जब वो कहेगा और नेक्स्ट फ्राइडे, तो आपके जहन में जो पहला क्वेश्चन आएगा वो क्या होगा, 4 PM UK और 4 PM पाकिस्तान, ठीक है। सो देट इज़ लाइक वहाँ पे सिंक्रोनाइजेशन नहीं है। So you must have to explicitly tell your students के जो 4 PM, what does it mean? 4 PM of UK or 4 PM of Pakistan or 4 PM of standard time, right? So synchronization, अगर आप ad hoc network के लिए कोई MAC protocol solution design कर रहे हैं and that is based on TDMA, so synchronization का जो issue है वो आप लोगों ने address करना होगा। और सिंक्रोनाइजेशन इस केस में इट मींस के जो सेंडर और रिसीवर या जो इंटरमीडिएट नोड्स हैं उनके जो क्लॉक्स हैं वो आपस में सिंक्रोनाइज हो, उनकी टाइमिंग सेम हो, राइट,
उनमें मिली सेकेंड्स का भी अगर डिफरेंट आता है सो इट विल इफेक्ट द परफॉर्मेंस ऑफ योर सॉल्यूशन. ठीक है, सिंक्रोनाइजेशन को हम किस तरह कर सकते हैं? वेल, वन ऑफ द एग्जांपल इज वन ऑफ द सॉल्यूशन इज कि आप लोग जो है वो जीपीएस के क्लॉक्स को यूज़ कर सकते हैं. ओके, एक ड्रॉबैक सिंक्रोनाइजेशन का है, अगर आपका सॉल्यूशन जो है वो सिंक्रोनाइजेशन को फॉलो कर रहा है तो आपको पता है कि एक डेटा पैकेट्स होते हैं, कंट्रोल पैकेट्स होते हैं. डेटा पैकेट्स जो आपका एक्चुअल डेटा है और उस डेटा को सक्सेसफुली ट्रांसफ़र करने के लिए जो अदर टाइप्स ऑफ बीकन्स या मैसेजेस हम यूज़ करते हैं उनको हम कंट्रोल पैकेट्स कहते हैं. सो सिंक्रोनाइजेशन के लिए वी आल्सो यूज़ कंट्रोल पैकेट्स. ठीक है, क्लॉक्स को आपस में सिंक्रोनाइज करने के लिए वी नीड सिंक्रोनाइजेशन. उसको अचीव करने के लिए वी नीड कंट्रोल पैकेट्स. इन कंट्रोल पैकेट्स की ट्रांसमिशन की वजह से नेटवर्क में कोलिजन ऑफ पैकेट्स के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं. दे इंक्रीज द चांसेस ऑफ कोलिजन ऑफ द पैकेट्स इन द नेटवर्क ड्यू टू सिंक्रोनाइजेशन. अनदर इशू दैट नीड टू बी एड्रेस व्हाइल डिजाइनिंग अ सॉल्यूशन फॉर द मोबाइल एडहॉक नेटवर्क एट द मैक लेयर इज to address the problem of hidden nodes. Well, पहले भी हमने hidden node पे बात की थी कि या hidden terminals भी आप इसको कह सकते हैं कि for example आपके पास एक sender है, एक receiver है, या दो sender है और एक receiver है. The sender is A, the second sender is B, while the receiver is C. जो आपका receiver है उसके range में दोनों है, A भी है और B भी है, लेकिन A B को नहीं जानता या उसको नहीं पता कि B कहाँ पे है because it is not in the range, और B को A का नहीं पता, right? तो अब अगर A सी को कोई मैसेज सेंड करने जा रहा है, उसने चैनल को सेंस किया, उसे फील हुआ कि नोबडी एल्स इज यूजिंग द चैनल, तो वो क्या करेगा? पैकेट को ट्रांसमिट करेगा टुवर्ड्स सी विच इज़ द डेस्टिनेशन. एट द सेम टाइम बी भी चैनल को सेंस करेगा, उसको भी यही फील होगा कि कोई भी चैनल को यूज नहीं कर रहा बिकॉज ए और बी आपस में एक दूसरे के रेंज में नहीं है. सो दे कैन नॉट सेंस ईच अदर ट्रांसमिशन, राइट? लेकिन एक्चुअली ए मीडियम को यूज़ कर रहा है, तो जैसे ही बी ने चैनल को सेंस किया उसे फील हुआ कि कोई यूज़ नहीं कर रहा, वो अपने पैकेट को ट्रांसमिट करेगा. व्हाट विल हैपन? कोलिजन विल हैपन एट द रिसीवर साइट. सच प्रॉब्लम इज कॉल्ड हिडन टर्मिनल प्रॉब्लम्स. इस प्रॉब्लम को डिफरेंट टेक्निक से आप जो हैं वो सॉल्व कर सकते हैं. सॉरी, वन ऑफ द सोल्यूशन इज़ टू यूज स्पेशल कंट्रोल पैकेट्स जिसको हम कहते हैं क्लियर टू सेंड एंड रिक्वेस्ट टू सेंड CTS एंड RTS. तो उसमें क्या होता है कि कोई भी पैकेट सेंड करने से पहले जो सेंडर है वो रिसीवर को एक स्पेशल पैकेट सेंड करता है, हे आई हैव सम डेटा फॉर यू, क्या आप इस डेटा को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी हैं, राइट? तो उसके रिस्पांस में जो है वो रेडी टू सेंड मैसेज जो है वो सेंड करेगा. जो वो रेडी टू सेंड मैसेज सेंड करेगा तो वो ए को भी मिलेगा और बी को भी मिलेगा, तो बी को पता चल जाएगा कि ओके समवन एल्स इज़ गोइंग टू स्टार्ट कम्युनिकेशन विद द रिसीवर सी, तो वो अपनी ट्रांसमिशन को डिले करेगा फॉर सम टाइम. सो हिडन टर्मिनल प्रॉब्लम को एड्रेस करना होगा इफ़ यू आर गोइंग टू डिज़ाइन अ सोल्यूशन फॉर द मेक लेयर फॉर मैनेट. अगर आप हिडन टर्मिनल प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं करते तो इसका नुकसान क्या होगा? कोलिजन एट द रिसीवर विल हैपन. और अगर कोलिजन है तो इसका क्या मतलब हुआ कि आपको जो थ्रूपुट है वो इफेक्ट कर रहा है. इट विल रिड्यूस द थ्रूपुट ऑफ द मेक लेयर प्रोटोकॉल. सो मेक लेयर प्रोटोकॉल शुड बी एबल टू एड्रेस द इफेक्ट ऑफ हिडन नोड प्रॉब्लम. इसी तरह एक्सपोज टर्मिनल प्रॉब्लम भी है, दैट इज़ लाइक अपोजिट ऑफ द हिडन नोड प्रॉब्लम.
यहाँ पे जो नोड्स हैं दे आर इन द ट्रांसमिशन रेंज ऑफ द सेंडर, और वो जो है सेंडर को प्रिवेंट करते हैं फ्रॉम मेकिंग द ट्रांसमिशन. एक्सपोज नोड को जो है वो आप लोगों ने अलाउ करना होगा टू ट्रांसमिट इन अ कंट्रोल फैशन. ठीक है, यानी यहाँ पे ए भी ट्रांसमिट कर सकता है, बी भी कर सकता है, बट देयर मस्ट बी अ कंट्रोल मैकेनिज्म ताकि दोनों को हम अलाउ कर सकें कि वो ट्रांसमिट कर सकें. सिमिलरली वी हैव अनदर इशू एट द मेक लेयर जिसको हम लोगों ने एड्रेस करना होगा. दैट इशू इज कॉल्ड थ्रूपुट. जो आपका मेक लेयर प्रोटोकॉल है जिसको आप एम्प्लॉय करेंगे इन द एडहॉक नेटवर्क, उसका जो ऑब्जेक्टिव होगा, वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव इज एन अटेम्प्ट टू मैक्सिमाइज द थ्रूपुट ऑफ द सिस्टम. राइट, थ्रूपुट को हम किस तरह इंक्रीज कर सकते हैं? बाय मिनिमाइजिंग द कोलिजन, दैट इज वन फैक्टर. यानी कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि सिस्टम के थ्रूपुट को इफेक्ट करते हैं? सो द फर्स्ट रीजन टू मैक्सिमाइज द थ्रूपुट इज टू मिनिमाइज द अकरेंसेज ऑफ कोलिजन बिटवीन द पैकेट्स. और किस तरह आप कोलिजन को मिनिमाइज कर सकते हैं उस पर हमने बात कर ली. देन यू विल ऑल्सो ट्राई टू मैक्सिमाइज द चैनल यूटिलाइजेशन. आगे जाके हम देखेंगे कि चैनल आपका जो है सम टाइम वो अंडर यूटिलाइज होता है, तो उसको किस तरह आपका प्रोटोकॉल जो है वो हैंडल करेगा. हाउ इट विल कोऑर्डिनेट द नोड्स टू इक्वली शेयर और टू गेट मैक्सिमम आउट ऑफ द शेयर्ड चैनल. दैट विल बी द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द मेक लेयर प्रोटोकॉल टू मैक्सिमाइज द चैनल यूटिलाइजेशन. और उसके अलावा जो ओवरऑल ओवरहेड है उसको भी आप लोगों ने मिनिमाइज करना होगा इन ऑर्डर टू गेट बेटर यूटिलाइजेशन और इन ऑर्डर टू गेट हाई थ्रूपुट फ्रॉम द सिस्टम. तो ओवरहेड में आपके पास जो एक चीज़ है जिस पर अभी हमने बात की, जो आपके कंट्रोल मैसेजेस हैं उनको आप मैंने मिनिमाइज करना होगा इन ऑर्डर टू गेट हाई थ्रूपुट. और कंट्रोल मैसेजेस को हम यूज़ करते हैं फॉर एक्सचेंज ऑफ द एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो इन द फॉर्म ऑफ द बीकन्स और शॉर्ट मैसेजेस विच इज़ रिक्वायर्ड फॉर डिफरेंट पर्पजेस के किस तरह कोऑर्डिनेशन होगी अमंग डिफरेंट नोड्स, किस तरह जो है वो रूट्स इस्टेब्लिश होंगे फॉर ट्रांसमिशन ऑफ द डेटा, किस तरह जो है वो एक नोड अपने नेबरहुड के बारे में डिस्कवर करता है कि वो किन किन नोड्स के साथ कनेक्टेड है, व्हाट इज़ द नेक्स्ट हॉप एंड सो ऑन. सो इन चीज़ों को आपने मिनिमाइज करना होगा in order to get the high throughput from the system. In summary, throughput ko maximize karne ke liye aap logon ne collision ko minimize karna hoga, control messages exchanges ke overhead ko minimize karna hoga, aur jo channel utilization hai usko aap logon ne aapke protocol ne kya karna hoga, maximize karna hoga. Another issue is access delay. Access delay, basically it refers to the average delay that any packet experiences to get transmitted. Right? Yani channel ko access karne ke liye kisi node ko kitna wait karna hota hai in order to access the channel, that is called access delay. To aap jo protocol design kar rahe hain usme ye quality, ye beauty honi chahiye ki wo is channel access delay ko मिनिमाइज कर सके. नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट इशू दैट नीड टू बी एड्रेस इज फेयरनेस. अक्सर स्टूडेंट्स जो है, कुछ स्टूडेंट्स, मैं आप लोगों के अलावा की स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ जो इस लेक्चर को नहीं सुन रहे, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो एक गिला करते हैं कि टीचर्स, कुछ टीचर्स हमारे साथ फेयर नहीं हैं. वट डज दैट मीन जी, आपके ख्याल में क्या हो सकती है फेयरनेस? लेट मी गिव यू अ स्पेसिफिक एग्जांपल. आप लोगों ने, आपके टीचर ने आपसे कोई क्विज ले लिया और क्लास में एलिस भी है और बॉब भी है. यू नो एलिस इज़ मेल और फीमेल एंड यू नो वेदर बॉब इज़ मेल और फीमेल. ओके, तो एक स्टूडेंट, एक दूसरा भी स्टूडेंट है, लेट सपोज कोई एक्स वाई जेड कोई स्टूडेंट है,
और वो आके दूसरे स्टूडेंट से कहता है कि हे द टीचर इज़ नॉट फेयर विद अस इन द मार्किंग, टीचर ने जो है वो एलिस को ज़्यादा मार्क्स दिए हैं और एक्स वाई जेड को कम मार्क्स दिए हैं, सो दैट इज़ नॉट फेयर, राइट। अब आपको अंदाज़ा हो गया फेयरनेस किसे कहते हैं, यानी अगर टीचर किसी स्टूडेंट को इक्वली ट्रीट ना करे सो दैट इज़ फेयरलेस, या टीचर क्लास में किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट्स पे ज़्यादा कंसंट्रेट करे, ज़्यादा फोकस करे और बाकियों को इग्नोर करे, सो दैट इज़ नॉट फेयरनेस। टेक एग्जांपल ऑफ लविंग सम पर्सन, अगर एक साइड से होगी सो दैट इज़ नॉट फेयरनेस। सेम इज़ द केस विद द मेक क्लियर प्रोटोकॉल्स, जो भी प्रोटोकॉल आप डिज़ाइन करते हैं इट हैज़ टू प्रोवाइड एन इक्वल शेयर और वेटेड शेयर ऑफ द बैंडविड्थ टू ऑल द कम्पीटिंग नोड्स, जितने भी नोड्स हैं, लेट सपोज 10 नोड्स हैं और 10 के 10 नोड्स मेक लेयर को एक्सेस करने जा रहे हैं, सो आपने सबको इक्वली ट्रीट करना होगा, यानी सबको इक्वल चांसेस देने होंगे टू एक्सेस द चैनल। किसी को आपने प्रायोरिटी नहीं देनी, किसी को आपने ज़्यादा टाइम जो है वो नहीं देना। कुछ प्रोटोकॉल्स हैं जिसमें हम अलाउ करते हैं, बट हेयर वी आर टॉकिंग अबाउट फेयरनेस विच इज़ एन इम्पॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक दैट नीड टू बी एड्रेस वाइल डिज़ाइनिंग अ सोल्यूशन फॉर मेक क्लियर प्रोटोकॉल। अब ये फेयरनेस जो है ये आप नोड बेस पे भी दे सकते हैं, बेस्ड ऑन द फ्लो ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ द मैसेजेस वो भी आप दे सकते हैं। अगर नोड बेस हैं तो उसमें जो है इक्वल बैंडविड्थ शेयर फॉर ऑल द नोड्स वो आप लोगों ने प्रोवाइड करना होगा, और अगर आप जो है वो फेयरनेस प्रोवाइड कर रहे हैं बेस्ड ऑन द फॉर एग्जांपल ऑन द फ्लो बेस, तो उसमें जो है जो डेटा ट्रांसफ़र सेशंस हैं उनको आपने जो है वो इक्वली ट्रीट करना होगा। सो इन समरी, फेयरनेस इज़ एन इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट स्पेशली फॉर मानेट, क्योंकि मानेट में हमारे पास मल्टी हॉप कम्युनिकेशन है, वहाँ पे नोड्स जो हैं वो सिर्फ अपने मैसेजेस को सेंड या रिसीव नहीं कर रहे होते, वो दूसरे नोड्स के मैसेजेस को रिलाय कर रहे होते हैं, जिसको हम कहते हैं रिले या मल्टी हॉप कम्युनिकेशन। सो उस केस में फेयरनेस इज़ मच मोर इम्पॉर्टेंट। अगर आप फेयरनेस को एड्रेस नहीं करते एट द मेक लेयर, व्हाट विल बी द एंड रिजल्ट, इट विल रिजल्ट इन ड्रेनिंग द रिसोर्सेज ऑफ दैट नोड मच फास्टर देन द अदर नोड। यानी एक नोड अगर स्पेशली बैटरी पावर्ड नोड्स हैं और उसमें आप फेयरनेस को एड्रेस नहीं कर रहे, एक नोड से आप ज़्यादा काम ले रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा, उसकी जो बैटरी है वो जल्दी कंज्यूम होगी और वो जल्दी जो है रुख्सत होके अपने प्यारों से मिलेगा, तो उस केस में वो नोड जो है नेटवर्क को लीव करेगा और उसका एंड इफेक्ट जो है वो पूरे नेटवर्क पे पड़ेगा, क्योंकि नेटवर्क की टोपोलॉजी चेंज होगी, रूट्स जो हैं वो दोबारा से इस्टेब्लिश करने होंगे, रिकॉन्फ़िगरेशन करनी होगी एंड सो ऑन, सो दैट इज़ गोइंग टू बी अ प्रॉब्लम फॉर द होल नेटवर्क। सो फेयरनेस नीड टू बी एड्रेस्ड वाइल यू आर डिज़ाइनिंग अ सोल्यूशन फॉर द मेक क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट इज रियल टाइम ट्रैफिक सपोर्ट। आपको पता है रियल टाइम ट्रैफिक किसे कहते हैं, द टाइप ऑफ ट्रैफिक दैट इज़ लाइक टाइम सेंसिटिव लाइक ऑडियो वीडियो और समटाइम रियल टाइम डेटा एप्लीकेशंस, दे रिक्वायर एक्सप्लिसिट सपोर्ट फ्रॉम द मैक लेयर। लेट्स सपोज आई एम डिलीवरिंग दिस लेक्चर, सो यहाँ पे रियल टाइम ट्रैफिक इसको आप नहीं कह सकते बिकॉज इस लेक्चर को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं अपलोड कर रहा हूँ, तो आप किसी भी टाइम पे इसको सुन सकते हैं। लेकिन इफ़ वी अरेंज एन ऑनलाइन सेशन बाय यूजिंग गूगल हैंग आउट और बाय यूजिंग स्काइप और यूजिंग जूम, तो वहाँ पे फिर है ट्रैफिक जो रियल टाइम की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको हम एड्रेस कर सकते हैं। सो सम एप्लीकेशंस रिक्वायर सपोर्ट फ्रॉम द मेक लेयर प्रोटोकॉल इफ़ दे आर डीलिंग विद टाइम सेंसिटिव डेटा, फॉर एग्ज़ाम्पल ऑडियो है वीडियो है या रियल टाइम कोई डेटा है, तो उनको अगर रियल टाइम की सपोर्ट चाहिए डिले सेंसिटिव एप्लीकेशंस अगर हैं, तो उस केस में मेक लेयर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उनको ये सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड करे। आवर नेक्स्ट पॉइंट इज रिसोर्स रिजर्वेशन, दैट इज समथिंग रिलेटेड विद द क्वालिटी ऑफ सर्विस।
क्वालिटी ऑफ सर्विस को डिफाइन करने के लिए वी कैन यूज़ डिफरेंट पैरामीटर्स. फॉर एग्जांपल बैंडविड्थ को आप यूज़ कर सकते हैं. इसके अलावा कितना डिले इन्वॉल्व्ड है किसी ट्रांसमिशन में, व्हाट इज़ द जैटर रिक्वायर्ड. सो इनको आप क्वालिटी ऑफ सर्विस पैरामीटर्स के तौर पे ले सकते हैं. So all these quality of service parameters like the bandwidth, like delay, like the jitter, they require reservation of resources. अब resources आपके पास कौन कौन सी हो सकती हैं. Bandwidth itself is a resource, buffer space is a resource, जो आपकी processing power है that is a resource. Mobile ad hoc network में we are dealing with mobility. Mobility is the main characteristics of ad hoc wireless networks. So due to mobility of nodes in MANET, it make the reservation of resources a difficult task. So MAC protocol should be able to provide a mechanism for supporting resource allocation and also alongside the quality of service provisioning. यानी अगर किसी नोड को नेटवर्क के कोई रिसोर्सेज चाहिए, कोई प्रोसेसिंग पावर है, कोई स्पेस चाहिए उसको स्टोरेज के लिए, कोई बैंडविड्थ ट्रांसमिशन के लिए चाहिए, सो इन रिसोर्स को रिजर्व करना फॉर दैट पर्टिकुलर नोड, दैट इज एन इम्पॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द मैक प्रोटोकॉल. नेक्स्ट पॉइंट इज एबिलिटी टू मेजर रिसोर्स अवेलेबिलिटी. ओके, नाउ इन ऑर्डर टू हैंडल द रिसोर्सेज, रिसोर्सेज मैंने बताया कि बैंडविड्थ हो सकती हैं, बफर स्पेस, प्रोसेसिंग पावर etc. MAC protocol jo hai, it must be able to provide an estimation of resource availability at every node. Yani kisi node ko kitna bandwidth chahiye transmission ke liye, kitni memory space chahiye storage ke liye, kitni processing power chahiye, CPU ke clocks chahiye for processing. Agar ye information MAC layer aapko provide kare, this can be used for making congestion control decisions very effectively, right? For example, क्लास की हम example लेते हैं. अगर टीचर को पता हो कि इस क्लास के दौरान कितना material मैंने deliver करना है. For example, I have 1 hour for जो क्लास की duration है वो 1 घंटा है. तो अगर मुझे पता है कि मेरे students कितने questions करते हैं, कितनी discussions होती हैं, तो उसको सामने रखते हुए मैं अपने contents को जो है वो design करता हूँ. यानी I left some place for the question answer session, for the discussions that we have inside the class and so on. So agar mujhe ye cheeze pata hai, to I can efficiently utilize the resources aur main jo hai wo congestion ko bhi control kar sakta hu efficiently if I know these things in advance. The next issue is capability for power control. Power control means the transmission power control. Sorry. Okay, so you need to reduce the energy consumption at the node, right? Especially agar aapke jo mobile nodes hain wo agar battery powered hain, to MAC layer protocol mein ye facility honi chahiye ke wo power ko kam se kam ya energy ko kam se kam यूटिलाइज करें. आगे जाके हम देखेंगे या सेंसर नेटवर्क्स में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा एनर्जी कंजम्पशंस के बारे में, कि एनर्जी सिर्फ प्रोसेसिंग में नहीं है, एनर्जी कंजम्पशन स्टोरेज में भी है और कम्युनिकेशन में बहुत ज़्यादा है. सो मेक क्लियर ट्रांसमिशन इज इन्वॉल्व्ड, ठीक है, फ्रेम्स ट्रांसमिशन. सो आपका जो मेक क्लियर प्रोटोकॉल है, अगर ये WSN के लिए है फॉर एग्ज़ाम्पल, सो जो एनर्जी कंजम्पशन से रिलेटेड इशूज़ हैं ये उसको भी एड्रेस करेगा. सेकेंड लास्ट पॉइंट, एडाप्टिव रेट कंट्रोल. बेसिकली इट रिफर्स टू द वेरिएशन इन द डेटा बिट रेट अचीव्ड ओवर अ चैनल. मेक प्रोटोकॉल एडाप्टिव रेट कंट्रोल को अगर फॉलो कर रहा है, तो इट विल मेक यूज ऑफ अ हाई डेटा रेट when the sender and receiver are, for example, they are nearby. So MAC layer jo hai wo high data rate ko provide karega. While adaptively ye kya karega,
data rate ko reduce karega if the nodes are moving away from each another. So this is one mechanism. Iske ilawa bhi aap rate ko jo hai wo control kar sakte hain. Again, let us take an example of our class. Ek teacher hai, uska jo content delivery rate hai wo bahut high hai, bahut tezi ke sath wo contents ko deliver kar raha hai. Right? Students usko pick nahi kar pa rahe. To student request karte hain, could you please slow down your delivery? Yani jis speed se aap material deliver kar rahe hain wo hamari samajh mein nahi aa raha. So please reduce your speed. Ab teacher kya karega? Audience ko dekhte hue wo apni speed ko kam karega. Okay? Ya for example koi foreigners hain, wo aata hai koi lecture deliver karta hai in front of people, the mother language of the foreigner speaker is English, while jo audience ki jo mother language hai wo Urdu hai. To hamara zehen jo hai wo agar if we are like hum sochte hain Urdu mein aur phir hum us apne alfaz apne soch ko jab words mein convert karte hain apne soch ko khayalat ko ya whatever we have in our mind, तो हम उनको ट्रांसलेट करते हैं इफ़ यू आर डिलीवरिंग इन इंग्लिश. ठीक है, यानी हम सोचते एक लैंग्वेज में है और डिलीवर हम दूसरे लैंग्वेज में करते, तो वहाँ पे टाइम हमें ज़्यादा होता लगता है इन ट्रांसमिशन. अगर आप सोचे भी एक लैंग्वेज में और डिलीवर भी एक लैंग्वेज में करें तो दैट इज सिंपल एंड ईजी. सो कमिंग बैक टू द एग्ज़ाम्पल, फॉरनर आ गया, उसकी लैंग्वेज इंग्लिश है, आप लोगों की लैंग्वेज उर्दू है, तो अगर वो बहुत तेज़ी से इंग्लिश में डिलीवर करना स्टार्ट कर दे अपने लेक्चर को, सो इट इज़ गोइंग टू बी डिफ़िकल्ट फॉर द ऑडियंस टू अंडरस्टैंड. ठीक है, तो अगर वो टीचर स्टूडेंट्स कंप्लेन करे कि थोड़ा सा स्पीड को स्लो करे, सो दैट इज़ कॉल्ड एडाप्टिव रेट कंट्रोल. वो अपनी स्पीड को खुद एडॉप्ट करता है बेस्ड ऑन द ऑडियंस, ऑडियंस को देखते हुए. अगर नेटिव ऑडियंस है रेट इज हाई, अगर फॉरनर कोई ऑडियंस है सो द रेट इज लो. राइट, सो मेक क्लियर भी इसी तरह होना चाहिए. फॉर एग्जांपल, नोड आपस में करीब है, रेट इज हाई, नोड एक दूसरे से जो है वो डिस्टेंस पे है, सो द रेट इज लो. सो वेरिएशन इन द बिट डेटा बिट रेट दैट इज इम्पॉर्टेंट फॉर द मेक क्लियर प्रोटोकॉल. And then finally, we have the use of directional antennas. Sorry, mera gala bahut kharab hai. Aapko pata hoga ki we have different types of antennas available. Omnidirectional antenna ka aapne suna hoga ki it can transmit identically. Yeah, it can transmit equally in all directions. Right? Directional antennas, on the other hand, ट्रांसमिट इन अ स्पेसिफिक डायरेक्शन. राइट, सो अगर आपका मेक प्रोटोकॉल जो है वो डायरेक्शनल एंटेना के कॉन्सेप्ट को यूज कर रहा है, तो उसका एडवांटेज क्या होगा? द फर्स्ट एडवांटेज इसके जो आपका स्पेक्ट्रम ये रीयूज है वो उससे इंक्रीज होगा. इसके अलावा इंटरफ्रेंस फ्रॉम अदर डिवाइसेस ट्रांसमिटिंग वो भी कम होगा. अगर ओमनी डायरेक्शनल है, सारे डायरेक्शंस में है, सारे नोड्स ट्रांसमिट कर रहे हैं, तो वहाँ पे जो है वो इंटरफ्रेंस के प्रॉब्लम आ सकते हैं. इसके अलावा डायरेक्शनल एंटेनास में जो पावर कंजम्पशन है वो भी कम होती है. सो मोस्ट ऑफ द एग्जिस्टिंग मैक लेयर प्रोटोकॉल्स दे एक्चुअली यूज ओमनी डायरेक्शनल एंटेनास. इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है वो ओमनी डायरेक्शनल को जो है वो यूज़ कर सकते हैं लेकिन डायरेक्शनल को यूज़ नहीं कर सकते. नो, मोस्ट ऑफ द मेक लेयर प्रोटोकॉल जो कि ओमनी डायरेक्शनल एंटेनास को यूज़ करते हैं, दे डू नॉट वर्क इन डायरेक्शनल एंटेनास. तो व्हाट डज इट मीन कि जो मेक प्रोटोकॉल्स आप बनाते हैं अगर वो डायरेक्शनल एंटेनास के लिए भी काम कर ले, सो दैट इज़ गोइंग टू बी अ प्लस पॉइंट. क्यों? क्योंकि डायरेक्शनल एंटीनास में आपकी पावर कंजम्पशन कम होगी, आपकी जो है वो स्पेक्ट्रम रीयूज इंक्रीज होगी, इंटरफ्रेंस उसमें कम होगी, सो इसका एंड इफेक्ट आपके सिस्टम पे पड़ेगा, थ्रूपुट आपकी इंक्रीज होगी. तो अगर आप मैक लेयर के लिए प्रोटोकॉल डिज़ाइन कर रहे हैं और आप डायरेक्शनल एंटेनास को सामने रखते हुए अपना सोल्यूशन प्रपोज कर रहे हैं, सो दैट इज़ अ प्लस पॉइंट फॉर योर सोल्यूशन. ओके, सो हमने
first issue ko elaborate kiya. There is some that was something related with the make layer. Now come to the network layer. Routing ya routing. Agar aapne travel kiya ho kisi dusri country ko, to there are different steps involved. Pehle aap kya karte hain, aap airport jaate hain, aap jo hai boarding pass wahan pe security check se hote hue aap boarding pass aapko milta hai, then you wait in the waiting area, phir aap jahaz mein baithte hain, and then take over. Jab jahaz udta hai destination tak pahunchne tak, hum kehte hain ki the airplane is in the route. ठीक है, वो डेस्टिनेशन की तरफ जा रहा है. सो दैट इज इन द रूट. सेम इज द केस विद द नेटवर्क लेयर. इसकी जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपके जो रूटिंग इंफॉर्मेशन है उसको एक्सचेंज करना, एक फिजिबल पाथ टूवर्ड डेस्टिनेशन उसको फाइंड करना. राइट, फॉर एग्जांपल नोड ए नोड बी को एक पैकेट सेंड करने जा रहा है मोबाइल एडहॉक नेटवर्क के सिनेरियो में. तो अब पैकेट ए को बी तक पहुंचने के लिए कौन सा रूट चाहिए, उस रूट को हम किस तरह जो है वो फाइंड करेंगे, उसको किस तरह इस्टेब्लिश करेंगे, किस तरह कॉन्फ़िगर रखेंगे. राइट किस तरह हम ये डिसाइड करेंगे कि देयर इज़ द बेस्ट रूट पॉसिबल. So that is something related with the routing. तो routing के लिए हमारे पास different protocols होते हैं जिसको हम कहते हैं routing protocols. उनकी कुछ responsibilities हैं. What are those responsibilities? The first one is exchange the route information. Sorry. Exchange the route information. What does it mean? के feasible path towards the destination उसको find करना. अब कौन सा path to the destination that is feasible, different answer हो सकते हैं. जो सबसे कम hop ले उसको हम feasible path कह सकते हैं, या for example जिसमें कम power utilize हो उसको हम feasible path कह सकते हैं, या lifetime of the wireless link जिसकी ज़्यादा हो, जो ज़्यादा reliable हो उसको हम feasible कह सकते हैं, and so on. A very simple example, आप लोग यहाँ से Kent जा रहे हैं, हयातबाद से Kent, तो आपके पास different routes possible हैं. आप जो हैं university road से जा सकते हैं, आप जो हैं ring road से जा सकते हैं. फिर ring road से अगर आप लोग जाते हैं तो आपके पास different options हैं, different sub routes हैं. ठीक है, अगर आर्मी वाले आपको छोड़ते हैं तो आप बेस पे जा सकते हैं, अगर नहीं छोड़ते तो आप जो है वो दूसरे रूट से आ सकते हैं, उमरगुल रोड से आप लोग आ सकते हैं, वगैरह वगैरह. सो यू हैव डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल. अब आप देखते हैं आपसे कोई पूछता है, लेट्स सपोज के आप कैंट जा रहे हैं, आप यूनिवर्सिटी रोड से क्यों जा रहे हैं, तो आपके आंसर्स डिफरेंट हो सकते हैं. कोई कहेगा कि वहाँ पर ट्रैफिक कम है इसीलिए मैं यूनिवर्सिटी रोड से जाता हूँ. दूसरा बंदा कहेगा कि नहीं, वहाँ देयर इज़ मोर सिक्योर, वहाँ पे रॉबरीज नहीं है, वहाँ पे जो है कोई आपको आपकी गाड़ी को नुकसान नहीं पहुँचाने वाला कोई नहीं है, आपसे कोई गाड़ी छीनने वाला उस रोड पे नहीं है, देयर इज़ मोर सिक्योर. तीसरा बंदा कहता है कि उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सही है, द रोड इज़ स्मूथ, आपको फील नहीं होता कि आप ड्राइव कर रहे हैं. ठीक है, कोई कहेगा कि वहाँ पे कंजेशन नहीं है, कोई कहेगा कि देयर इज़ अ शॉर्टेस्ट पाथ टुवर्ड द केंट एरिया. राइट, सो डिफरेंट ऑप्शंस, डिफरेंट लोगों के डिफरेंट फिजिबिलिटी के डिफरेंट मेजर्स हैं. किसी के लिए सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए कंजेशन ना होना इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर का सही होना इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए शॉर्टेस्ट पाथ का होना टम वो इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए कम टाइम में पहुँचना वो इंपॉर्टेंट है, एंड प्लेंटी ऑफ अदर्स ऑप्शंस आर अवेलेबल. Same is the case with the routing protocols for the network layer, right? Unki responsibilities, exchange of route information,
फिजिबल पाथ को फाइंड करना। फिजिबल पाथ क्या हो सकता है, इस पर हमने बात कर ली। अब अगर आप कोई रूटिंग प्रोटोकॉल डिज़ाइन करने जा रहे हैं फॉर मोबाइल एड हॉक नेटवर्क, तो इस केस में भी वी नीड टू एड्रेस सम चैलेंजेस। वो चैलेंजेस कौन कौन से हैं, उनको हम वन बाय वन जो है वो अभी देखते हैं। सो द फर्स्ट चैलेंज दैट नीड टू बी एड्रेस इज मोबिलिटी। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप कह सकते हैं कि दैट इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ऑफ एड हॉक नेटवर्क, सो दैट इज़ वाई इसको एड्रेस करना दैट इज़ इम्पॉर्टेंट एज वेल। मोबाइल एड हॉक नेटवर्क को मोबाइल कहते ही इसीलिए है कि वहाँ पे मोबिलिटी इज़ द मेन कंसर्न, मेन करेक्टरिस्टिक, सो मेन प्रॉपर्टी ऑफ एड हॉक नेटवर्क। अब इस मोबिलिटी को देर इज़ अ प्लस पॉइंट फॉर अस के हम कनेक्टेड है वाइल वी आर मूविंग, लेकिन देर इज़ अ चैलेंज फॉर द डिज़ाइनर। बिकॉज मोबिलिटी है तो इसका क्या मतलब होगा कि देर इज़ अ फ्रीक्वेंट पाथ ब्रेक्स जिसको हम कह सकते हैं इन द डेटा ट्रांसमिशन, सो दैट इज़ पॉसिबल बिकॉज ऑफ द मोबिलिटी। सो आपका जो सोल्यूशन है इट मस्ट नीड टू एड्रेस द मोबिलिटी कंसर्न्स, राइट, विच विल लीड टू पाथ ब्रेक्स, और कोलिजन भी पॉसिबल है बिकॉज ऑफ द मोबिलिटी। इसके अलावा ट्रांजिट लूप्स का एक कॉन्सेप्ट है, उसके डिटेल्स पे मैं नहीं जा रहा, बट देर इज़ पॉसिबल बिकॉज ऑफ द मोबिलिटी। इसके अलावा आपको रिसोर्स रिजर्वेशन में भी डिफ़िकल्टी हो सकती है इफ़ यू आर अ मोबाइल यूज़र, राइट। आपने यहाँ पे रिसोर्सेज रिजर्व कर लिए, नाउ यू मूव टू अनदर लोकेशन, अब वहाँ पे रिसोर्सेज रिजर्व करना देर इज़ स्टिल अ प्रॉब्लम, राइट, क्योंकि आपको पूरा प्रोसेस जो है वो दोबारा करना होगा या रिसोर्सेज को आपने माइग्रेट करना होगा। सो माइग्रेशन ऑफ रिसोर्सेज इज अनदर चैलेंज, राइट। सो जो गुड रूटिंग प्रोटोकॉल है, इन समरी दे शुड बी एबल टू एफिशिएंटली सॉल्व दीज इश्यूज रिलेटेड विद द मोबिलिटी, राइट। यानी मोबिलिटी के अपने एडवांटेजेस हैं बट देर इज़ अ बिग चैलेंज, और मोबिलिटी से रिलेटेड चैलेंजेस को एड्रेस करना दैट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द सोल्यूशन दैट यू आर गोइंग टू प्रपोज फॉर द नेटवर्क लेयर। ओके, अनदर इशू रिलेटेड विद रूटिंग इज़ द बैंडविड्थ कंजम्पशन या कंस्ट्रेंट्स जो हमारे वायरलेस कम्युनिकेशन के ऊपर है। जितने भी वायरलेस नेटवर्क्स हैं दे शेयर्ड अ कॉमन रिसोर्स, अ कॉमन चैनल, उसको शेयर किया जाता है। फॉर एग्जांपल एक ब्रॉडकास्ट रीजन है और उसके अंदर जितने भी नोड्स हैं वो सेम चैनल को यूज़ कर रहे हैं फॉर ट्रांसमिटिंग द डेटा, राइट। अब ब्रॉडकास्ट में क्या होता है, एक नोड ए ट्रांसमिट करता है तो उसके अड़ोस पड़ोस में जितने भी नोड्स हैं इनसाइड द कवरेज एरिया वो सबको वो मैसेज मिल जाता है, इसको हम कहते हैं ब्रॉडकास्ट। अब इससे क्या होगा, बैंडविड्थ अवेलेबल जो है पर वायरलेस लिंक उसको आप बहुत ज़्यादा यूटिलाइज कर रहे हैं, राइट। यानी कोई पैकेट किसी के लिए एड्रेस नहीं होगा लेकिन वो उसको मिल रहा है, इसका मतलब है कि आप बैंडविड्थ को यूज कर रहे हैं। इसके अलावा कंस्ट्रेंट का मतलब ये भी है कि जो अवेलेबल बैंडविड्थ है वो लेट सपोज 10 MB है, कोई जो इंटरनेट की स्पीड आपको मिल रही है वो सिर्फ आपको नहीं मिल रही, उसको शेयर किया गया है अमंग डिफरेंट यूजर्स। या सीकॉस्ट यूनिवर्सिटी और वो कहती है कि हमारे पास जो है वो 80 MB इंटरनेट है। अब वो 80 MB एक बंदे के लिए तो नहीं है ना, इट इज़ शेयर्ड। सो वहाँ पे कंस्ट्रेंट्स आप लगा रहे हैं कि आपको अप स्पीड इतनी मिलेगी, डाउन स्पीड आपको इतनी मिलेगी। सो द चैनल इज़ शेयर्ड और उस शेयर्ड चैनल के ऊपर कंस्ट्रेंट्स हैं, राइट। यानी यू ओनली गेट अ फ्रैक्शन ऑफ द टोटल बैंडविड्थ, और यू कैन से दैट इन मोबाइल एड हॉक नेटवर्क ओनली अ फ्रैक्शन ऑफ द टोटल बैंडविड्थ इज़ अवेलेबल फॉर एवरी नोड। सो इस कंस्ट्रेंट को आपने आगे रखना होगा इफ़ यू आर डिज़ाइनिंग अ सोल्यूशन फॉर मोबाइल एड हॉक नेटवर्क या रूटिंग प्रोटोकॉल अगर आप उस पर काम कर रहे हैं तो। अनदर इशू कि एरर प्रॉन को आपने जो है सामने रखना होगा, एंड शेयर चैनल इस पर तो हमने बात कर ली। व्हाट डज इट मीन एरर प्रॉन, आपको पता होगा कि वायरलेस चैनल एज कम्पेयर टू द वायर्ड चैनल, यहाँ पे बिट एरर रेट जिसको हम बेर कहते हैं BER, दैट इज़ वेरी हाई कंपैरेटिवली
wireless network, they are much more prone to the error as compared to the wired network. Okay, so jo aapke routing protocol hai, they must take into account this factor ke aapke consideration kya ho sakti hai, ke what is the state of the wireless link, signal to noise ratio kya hai, bare ratio kya hai, path loss for the routing in the ad hoc network wo kya hai. So you can improve the efficiency of the routing protocol if you address these issues. Yani bit rate ko kam se kam rakha jaye, signal to noise ratio ko kam se kam rakha jaye, jo state of the wireless link hai usko maintain rakha jaye, right, bit error rate ko jo hai wo kam se kam kiya jaye. So remember ki aap ka solution jo hai wo wireless networks ke liye hai, aur wireless networks mein bhi phir wo aise networks ke liye hain jo ki mobility ko support karti hain. So there are chances ki aapka mobile user jo hai wo leave kar raha hai the coverage area, signals kam ho rahe hain, air jo hai wo more prone towards the error hai, to kis tarah in situations ko handle kiya jaye. So there is a problem, an issue which need to be addressed. Next is location dependent contention. Okay. Normally jo wireless channel pe jo load hota hai, it varies with the number of the node present in a given geographical area. Theek hai, again let me give you a very simple example related with the class environment. Main do sections ko padha raha hu, for example section A and section B. Sorry, section A ke students jo hain, they are very active, वो पार्टिसिपेट करते हैं लेक्चर्स में, डिस्कशंस में हिस्सा लेते हैं, क्वेश्चंस करते हैं, एंड द लेक्चर इज लाइक अ टू वे ट्रैफिक विद सेक्शन ए. सेक्शन बी में स्टूडेंट्स जो हैं वो ना तो क्वेश्चन करते हैं, ना ही क्वेश्चंस के आंसर देते हैं, ना ही डिस्कशन में हिस्सा लेते हैं. सो द ट्रैफिक इज लाइक वन वे सेंट्रलाइज्ड अप्रोच है, टीचर डिलीवर कर रहे हैं, स्टूडेंट्स सो के जो है वो लेक्चर को सुन रहे हैं, राइट. अब दोनों को आप कंपेयर करें, एक में सिचुएशन सेक्शन ए में सिचुएशन इज डिफरेंट, व्हाइल इन सेक्शन बी द सिचुएशन इज डिफरेंट. या एक और एग्जांपल ले लें, एक सेक्शन में नंबर ऑफ स्टूडेंट इज 30, व्हाइल इन द सेकंड सेक्शन द नंबर ऑफ स्टूडेंट इज 5. अब कंटेंट डिलीवरी विद सेक्शन ए इज गोइंग टू बी अ बिट डिफरेंट फ्रॉम कंटेंट डिलीवरी विद सेक्शन बी. क्यों? क्योंकि सेक्शन ए में नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा होंगे, सो आई हैव टू गिव मोर टाइम टू द स्टूडेंट क्वेश्चन, जबकि सेक्शन बी में आई हैव टू फोकस मोर ऑन द कंटेंट्स, क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो कम हो सकते हैं बिकॉज द नंबर ऑफ स्टूडेंट आर लेस, राइट. या जो एनवायरनमेंट है सेक्शन ए का वो सेक्शन बी से डिफरेंट होगा. सेम इज द केस विद द रूटिंग प्रोटोकॉल जिसको आप डिज़ाइन कर रहे हैं, इट मस्ट बी लोकेशन डिपेंडेंट. ज्योग्राफिकल रीजन में जहाँ पे आप इस प्रोटोकॉल को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, एक ज्योग्राफिकल एरिया में सिचुएशन एक तरह की होगी, दूसरे में दूसरी तरह की होगी, ठीक है. यानी एक में जहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ यूजर्स ज़्यादा हैं, कंटेंशन फॉर द चैनल इज गोइंग टू बी हाई, राइट. यानी एक चैनल है, 30 नोड्स हैं, 30 नोड्स उसको एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हैं. सो दिस इज़ अ डिफरेंट सिचुएशंस जहाँ पे आपके पास फ्रॉम द सिचुएशन जहाँ पे आपके पास ओनली 3 or 4 नोड्स आर देयर एंड दे आर कम्पीटिंग फॉर एक्सेस टू द चैनल. तो जहाँ पे नंबर ऑफ नोड्स ज़्यादा हैं वहाँ पे कोलिजन के चांसेस भी ज़्यादा हैं, वहाँ पे वेस्टेज ऑफ बैंडविड्थ के चांसेस भी ज़्यादा हैं. सो अ गुड रूटिंग प्रोटोकॉल शुड हैव बिल्ट इन मैकेनिज्म, क्योंकि जिस एनवायरनमेंट में आप इसको डिप्लॉय कर रहे हैं वो डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, वो मोबिलिटी को सपोर्ट कर रहा है, वो जोग्राफिकल एरिया में जो है वहाँ पर नंबर ऑफ नोड्स ज़्यादा है तो उसको एकोमोडेट कर रहा है. तो किस तरह नेटवर्क के लोड को यूनिफॉर्मली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाए अमॉन्ग द नोड्स, किस तरह रीजन्स को फॉर्म किया जाए, किस तरह चैनल कंटेंशंस जो हैं जहाँ पे हाई है उसको कंट्रोल किया जाए या अवॉइड किया जाए. सो लोकेशन डिपेंडेंट कंटेंशन का यही मतलब है कि जो प्रोटोकॉल आप डिज़ाइन कर रहे हैं, ज्योग्राफिकल एरिया कभी इस तरह की होंगी जहाँ पे नंबर ऑफ नोड्स बहुत ज़्यादा होंगे तो वहाँ पे नंबर ऑफ पैकेट ट्रांसमिशन ज़्यादा होंगी, वहाँ पे जो है वो बैंडविड्थ आपका ज़्यादा यूटिलाइज होगा, वहाँ पे कोलिजन के चांसेस ज़्यादा होंगे एज़ कम्पेयर टू द लोकेशन जहाँ पे कम है. सो हाउ योर प्रोटोकॉल इज़ गोइंग टू एड्रेस दीज इशूज, उसको जो है वो आपने सामने रखना होगा इफ़ यू आर गोइंग टू डिज़ाइन अ प्रोटोकॉल फॉर द नेटवर्क लेयर.
And also we have some other issues, like for example resource constraints यहाँ पे भी है, जिस तरह make layer में था यहाँ पे भी है कि जो आपके पास resources हैं like power, like buffer, memory, like battery, power consumption, buffer storage, they are limited. तो अगर limited make के लिए limited है तो वो आपके network layer protocol के लिए भी limited है. तो अगर वहाँ पे इस issue को आप address कर रहे हैं तो यहाँ पे भी आपने इस issue को address करना होगा. इसके अलावा वी हैव सम मेजर रिक्वायरमेंट्स ऑफ अ रूटिंग प्रोटोकॉल, राइट? एंड दोज मेजर रिक्वायरमेंट्स आर लिस्टेड हेयर. कि आप कह सकते हैं कि जब आप किसी रूटिंग प्रोटोकॉल को डिज़ाइन करते हैं फॉर एडहॉक नेटवर्क, तो कौन कौन सी रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि होनी चाहिए. सो द फर्स्ट रिक्वायरमेंट इज मिनिमम रूट एक्विजिशन डिले. इसका मतलब है कि अ नोड दैट डज नॉट हैव अ रूट टू अ पार्टिकुलर डेस्टिनेशन नोड शुड बी एज मिनिमम एज पॉसिबल. इन अदर सेंस, सोर्स से डेस्टिनेशन तक जो डेटा आप सेंड करने जा रहे हैं उस पे डिले वो कम से कम इन्वॉल्व उसमें हो. लेट्स सपोज ए टू बी पैकेट आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं, यू हैव थ्री डिफरेंट ऑप्शंस. आपने देखना होगा कि डिले किस पे कम है, तो फिर आपने उसी रीड को रूट को जो है वो सेलेक्ट करना होगा आपके रूटिंग प्रोटोकॉल ने. सेकेंड इशू इज क्विक रूट रिकॉन्फ़िगरेशन. रिमेंबर अनप्रिडिक्टेबल मोबिलिटी, अनप्रिडिक्टेबल चेंजेस इन द टोपोलॉजी, दैट इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मोबाइल एडहॉक नेटवर्क. मोबिलिटी है, उसका एंड इफेक्ट किस पे पड़ रहा है, टोपोलॉजी पे. यानी आपकी नेटवर्क की टोपोलॉजी वो अनप्रिडिक्टेबली चेंज हो रही है. टोपोलॉजी चेंज हो रही है तो इसका मतलब है जो आपके रूट्स हैं वो भी चेंज हो रहे हैं. रूट्स चेंज हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपने उसको रिकन्फिगर भी करना होगा. तो जो आपका प्रोटोकॉल है इट मस्ट बी एबल टू क्विकली परफॉर्म रूट रिकन्फिगरेशन. वाई? क्योंकि जब टोपोलॉजी चेंज होगी तो आपके जो एग्जिस्टिंग पाथ्स हैं वो ब्रेक होंगे. अब उसको दोबारा रिकन्फिगर करना और हैंडल करना इन पाथ ब्रेक्स को, देयर इज द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ दिस प्रोटोकॉल, ताकि जो पैकेट लॉस है वो अकर ना हो. अनदर इशू इज लूप फ्री रूटिंग. दैट इज अ फंडामेंटल रिक्वायरमेंट, और इसको आप कह सकते हैं कि देयर इज लाइक इसको लूप फ्री रूटिंग को हम यूज़ करते हैं इन ऑर्डर टू अवॉइड अननेसेसरी वेस्टेज ऑफ नेटवर्क बैंडविड्थ, राइट? लूप का मतलब यह है कि आपने एक पैकेट सेंड किया और वो पैकेट दोबारा आपको मिल जाए, उसको भी आप लूप कह सकते हैं. जिस तरह आप लोग प्रोग्रामिंग में लूप्स को यूज़ करते हैं, इस तरह रूटिंग में भी लूप्स का कॉन्सेप्ट है. तो वाई दिस लूप या ट्रांजिट लूप इसको हम कहते हैं, वाई इट अकर्स, इट अकर्स बिकॉज ऑफ द of the movement, of the random movement of the nodes. ठीक है, एक नोड मूव कर रहा है जिसकी वजह से जो है वो आपके पार्ट्स जो हैं वो रिकन्फिगर हो रहे हैं, और उसकी वजह से लूप्स जो हैं वो एग्जिस्ट कर रहे हैं. तो आपके जो रूटिंग प्रोटोकॉल्स हैं उन्होंने इस लूप्स को जो है वो एड्रेस करना होगा, या उसके ऊपर कन्वीनियंट एक्शन लेने होंगे. इसके अलावा आपको पता है कि जो जिस नेटवर्क के लिए आप प्रोटोकॉल डिज़ाइन कर रहे हैं, दैट इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन द नेचर. सो आपका जो प्रोटोकॉल है नेटवर्क लेयर के लिए, इट मस्ट एड्रेस दिस इशू. ओके, के द सॉल्यूशन इज गोइंग टू बी फॉर अ डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट. डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट क्या है उस पर मैंने बात कर ली. सिमिलरली यू हैव टू एड्रेस द इशू के मिनिमम कंट्रोल ओवरहेड. कंट्रोल मैसेजेस, कंट्रोल पैकेट्स पे, मैक लेयर पे, उस पर भी हमने बात कर ली कि दे आर एक्सचेंज बिटवीन नोड्स. तो रूटिंग के केस में कंट्रोल मैसेजेस एक्सचेंज होते हैं फॉर जी, किस लिए हम कंट्रोल मैसेजेस करते हैं, एक्सचेंज करते हैं? वेल, बहुत सारे इश्यूज हो सकती हैं विच नीड टू बी एड्रेस विद द हेल्प ऑफ कंट्रोल मैसेजेस. किस तरह? फाइंडिंग अ रूट टूवर्ड्स अ डेस्टिनेशन. किस तरह आप रूट को फॉलो करते हैं डेटा को सेंड करने से पहले, विद द हेल्प ऑफ कंट्रोल मैसेजेस. या मोबिलिटी की वजह से आपका एग्जिस्टिंग पाथ जो है वो ब्रेक कर गया, नाउ यू हैव टू रिकन्फिगर द पाथ और फाइंडिंग अ न्यू पाथ टूवर्ड द डेस्टिनेशन. ठीक है, तो उसके लिए कंट्रोल मैसेजेस.
What does it mean? कि ये जो control messages exchange होते हैं within the network, इसको आपने कम से कम रखना होगा, right? अगर control messages का overhead बहुत ज़्यादा है, it will consume more bandwidth, it will cause more collision, it will reduce the network throughput or network performance. तो इसलिए हमने इसको कम से कम रखना होगा. And then you have to address the issue of scalability. Remember के जो networks हैं हमारे पास, उसमें number of nodes they can increase exponentially. आज आप लोगों के पास एक network होगा 10 node का, कल जो है वो 100 nodes का होगा, उसके बाद वो 1000 node का होगा. So जो आपका protocol है routing का, अगर वो 10 networks को support कर सकता है लेकिन 100 को नहीं कर सकता, इसका मतलब है कि आपका protocol scalable नहीं है, right? So scalability के issue को आपने address करना होगा, because you are dealing with a large number of nodes. इसके अलावा क्वालिटी ऑफ सर्विस के पैरामीटर्स को आप लोगों ने, आपके प्रोटोकॉल ने जो है उसको एड्रेस करना होगा. प्रोविजन ऑफ क्वालिटी ऑफ सर्विस, अगेन सॉरी मेरा गला बहुत ख़राब है, ओके लेकिन क्या करें, वी हैव टू डिलीवर, राइट? ओके, सो सर्टेन लेवल ऑफ क्वालिटी ऑफ सर्विस, बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं या बहुत सारे स्पेसिफिक नोड्स हो सकते हैं विच विल डिमांड क्वालिटी ऑफ सर्विस फ्रॉम यू. सो क्वालिटी ऑफ सर्विस पैरामीटर्स, जिस तरह मैंने आपको बताया कि बैंडविड्थ हो सकता है, मिनिमम डिले, मिनिमम जिटर, पैकेट डिलीवरी रेशियो, थ्रूपुट, डिफरेंट पैरामीटर्स हो सकते हैं. तो आपके प्रोटोकॉल में क्वालिटी ऑफ सर्विस प्रोविजन के लिए भी ऑप्शन होना चाहिए बेस्ड ऑन डिफरेंट एप्लीकेशंस और बेस्ड ऑन द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द डिफरेंट नोड. So supporting different classes of services may be an important consideration for your routing protocol. And also support for time sensitive traffic, जिस तरह make के केस में हमने कहा कि real time traffic को support करना चाहिए, इसी तरह जो आपका routing protocol है उसमें भी ये quality होनी चाहिए कि अगर कोई real time traffic है जिसके time sensitive traffic, जिसका जो traffic है वो time sensitive है, तो उसको ये support करे. And lastly we have security and privacy issues which is everywhere, not only at the network layer but even at the application layer you require the security, at the physical layer you require the security and privacy. So isko jo hai wo address karna hoga ki aapka jo protocol hai kis tarah wo vulnerabilities ya threats ko handle karta hai, right? Kya wo privacy ke concept ko address kar raha hai, क्या उसमें मैकेनिज्म है ऑथेंटिकेशन का, ऑथराइजेशन का, क्या कोई इंपर्सोनेशन के जरिए उस पर अटैक कर सकता है, क्या कोई डिनाइल ऑफ सर्विस के जरिए उस पर अटैक कर सकता है, वगैरह वगैरह. सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ अटैक्स आर पॉसिबल. सो इज योर प्रोटोकॉल एबल टू हैंडल विद डिफरेंट टाइप्स ऑफ सिक्योरिटी थ्रेट्स? सो दिस वॉज द फर्स्ट हाफ ऑफ द लेक्चर. लेट अस टेक अ शॉर्ट ब्रेक. आई विल टेक माई कॉफी एंड यू आर फ्री टू टेक योर ऑन्स. अपने खर्चे पे आप लोग कॉफ़ी पिए. मिलते हैं एक ब्रेक के बाद.